हेलो गाइस, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वीवो मोबाइल का फ़ोन का आवाज़ को कैसे बढ़ाएं। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। उससे पहले आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको ऐसी हेल्पफुल वीडियो देखने को मिलता रहे। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको सेटिंग में चले आना है। इसके बाद आपको यहाँ पर नीचे चले आना है। तो यहाँ पर आपको शॉर्टकट्स एंड एक्सेसिबिलिटी में क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो सबसे लास्ट में एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन दिखेगा, तो इसमें आपको टैप करना है। तो जैसे आप इसमें टैप करेंगे तो आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आपको नीचे चले आना है और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा मोनो ऑडियो। तो हर मोबाइल फ़ोन में ये वाला ऑफ रहता है, लेकिन आपको इसको ऑन कर देना है। इससे ये होगा कि आपका जो मोबाइल का आवाज़ होगा वो बढ़ जाएगा। तो इस तरह से आप अपने मोबाइल फ़ोन की आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। तो कैसी लगी आपको यह वीडियो? मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।